ये पल्सर 125 सीसी गाड़ी है। तो ये हुआ क्या है, गाड़ी में गड़गड़ का आवाज़ आ रहा था बहुत ज़्यादा, इसलिए ये गाड़ी मेरे पास आया। गाड़ी खोला, खोलने के बाद मैं दिखाता हूँ आपको प्रॉब्लम कहाँ है। ठीक है, ये देखो, ये गाड़ी खोल रहा हूँ मैं, ये टोटल खोल रखा हूँ। खोलने के बाद इस साइड से पहले मैं गड़गड़ का आवाज़ आ रहा था, पहले मोबाइल निकाल के इस साइड से मैं टोटल चीज़ चेक किया हूँ। यहाँ पे कहीं प्रॉब्लम था, आवाज़ इसी हिसाब से इसी साइड से आ रहा था। उसके बाद मैं ये ऊपर का ढक्कन खोला हूँ, कैम्प सॉफ्ट वाला। ठीक है, ये वाला ढक्कन देख रहे हो, ये वाला ढक्कन खोला हूँ दोस्तों। ये ढक्कन खोलने के बाद ये रोकर भी बिल्कुल ठीक है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। जब ये ढक्कन बाहर निकाला हूँ तो ये वाला बैरिंग में चेक किया हूँ, तो ये वाला बड़ा वाला बैरिंग ठीक था कैम्प सॉफ्ट का। उस साइड वाला बैरिंग जो रोकर वाला बैरिंग था, वो छोटा वाला बैरिंग जो था, ये वाला बैरिंग, ये देखो इस साइड का ये छोटा वाला बैरिंग जो इस साइड में लगता है, ये वाला बैरिंग टूटा हुआ था। ये देख रहे हो, ये छर्रा देखो, ये बैरिंग लेके मैं ये दिखाता हूँ। ये कैम्प सॉफ्ट रोकर देख रहे हो, ये वाला बैरिंग बिल्कुल ठीक है। ये छोटा वाला बैरिंग टूट गया था, ये देखो छर्रा अंदर में भी गया है, उसको भी क्लीन करना पड़ेगा। ठीक है, हो सकता है इंजन में ना चला गया हो, अगर इंजन में चला जाएगा तो उससे भी दिक्कत होगा दोस्तों। ठीक है, इसीलिए मैं खोला हूँ। खोलने के बाद आखिर रीज़न ये ऐसा होता क्यों है। ठीक है, ये टूट गया बैरिंग। ठीक है, ये बैरिंग टूटने का रीज़न ये होता है, आप या मोबाइल टाइम से चेंज नहीं करा रहे हो, या मतलब गाड़ी को रंगे तो बहुत ज़्यादा। ठीक है, उसके वजह से भी होता है। ये टूट गया है। ये बैरिंग लेके 6002 बैरिंग इसमें लगता है, 6002 नंबर होता है बैरिंग का। वो लेके भेजा हूँ, पुराना वाला बैरिंग मिला के ले लेगा। ठीक है, उसके बाद जो है इसमें लगा के उसके बाद फिट करूँगा। उसके बाद मैं आपको टोटल चीज़ क्लियर दिखाऊँगा, आखिर प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हुआ है कि नहीं हुआ, आवाज़ बंद हुआ कि नहीं हुआ। भाई ऑटोमेटिक है जो दोस्तों, ये आवाज़ तो बंद होगा ही होगा। ठीक है, क्योंकि ये बैरिंग टूट गया था, इसी का आवाज़ था ही। ठीक है, पूरा टूटा हुआ था, पूरा झड़ गया था। ये सब पे जो ये ऊपर में है, ये देख रहे हो, यहाँ पे टोटल में मतलब जो है छर्रा फंसा हुआ था, बुरादा बना दिया था ये सब में आके। ठीक है, इसी की वजह से दिक्कत था। ठीक है, वैसे लेके आता है बैरिंग, लेके आने के बाद जो है मैं उसके बाद दिखाऊंगा आपको बैरिंग लगा के, उसके बाद स्टार्ट करके दिखाऊंगा जो आवाज़ साउंडलेस गाड़ी जैसे होता है साउंड, वैसे हुआ कि नहीं हुआ। ठीक है, इससे भी पता लग जाएगा। अंदर में भी अगर चला गया होगा छर्रा वर्रा, कोई गिर गया होगा, तो यहाँ से तो मैं टोटल क्लीन करूँगा पहले, क्योंकि अगर फंसा उसा भी होगा, ये पूरा टोटल खोलता हूँ। खोलने के बाद इसको टोटल क्लीन करके लगाऊंगा, क्योंकि अगर ये सब में भी अगर कहीं फंसा होगा तो वो भी नुकसान करेगा। ठीक है, इसीलिए मैं टोटल क्लच प्लेट और जितना भी टोटल चीज़ है इसको खोल के पूरा क्लीन करूँगा। अंदर भी कोशिश करूँगा, हाथ यहाँ पे साइड में ये देखूँगा आखिर यहाँ अंदर में तो नहीं है ये सब में। ठीक है, पहले इसको खोल के मैं करता हूँ, उसके बाद बैरिंग लेके आता है। बैरिंग लगाने के बाद उसके बाद मैं पूरा फिटिंग करके क्लीन करके बढ़िया से उसके बाद लगाऊंगा। टोटल सामान खोल रखा हूँ, ये पूरा टोटल क्लीन होगा। क्लीन करके उसके बाद मैं लगाता हूँ। ठीक है, उसके बाद मैं दिखाऊंगा स्टार्ट करके बिल्कुल ओके हुआ कि नहीं हुआ। ये बैरिंग लेके आता मैं, फिर बैरिंग दिखाता हूँ कितना नंबर बैरिंग लगता है। ठीक है, वो दिखाता हूँ। बैरिंग ये वाला देख रहे हो, कैम्प सॉफ्ट वाला बैरिंग, ये वाला बैरिंग था, ये टूट गया। 6002 बैरिंग है। ठीक है, नंबर इसका ये दिखाता हूँ। ये नया वाला बैरिंग है, NBC का लाया हूँ, ओरिजिनल बैरिंग है। ये देखो 6002। ठीक है, ये वाला बैरिंग लगेगा। एक ये वाशर इसमें लगा होता है, ये वाशर यहाँ पे ये वाला खाचा में फंसा होता है। ये खाचा देख रहे हो, ये वाला यहाँ पे फंसा, मतलब कैम्प सॉफ्ट इधर उधर ना हो। ठीक है, यही है। उसके बाद ये मैं फिटिंग करता हूँ, फिटिंग करने के बाद लगाता हूँ। लगाने के बाद ओके करके ये सब पूरा क्लीन करना पड़ेगा। लगा के उसके बाद मैं दिखाऊंगा आवाज़ गाड़ी का कैसा है। ठीक है, ये ठीक ऊपर हो गया। ठीक है, ये दोनों कैम्प सॉफ्ट का हो गया टाइमिंग। इसके बाद मैं करेंट का दिखाता हूँ, करेंट का कैसे। ये करेंट का ये हो गया। ठीक है, करेंट का ये देखो, ये वाला करेंट का, ये ऊपर देख रहे हो करेंट का, मैं दिखाता हूँ आपको। ये करेंट का हो गया। ये यहाँ पे अंदर में ये चैम्बर में निशान है, ये वाला, ये टाइमिंग इसका हो गया। ये परफेक्ट हो गया टाइमिंग इसका। ठीक है, इसे मिला के उसके बाद एक बोल्ट लगेगा। ठीक है, ये टोपी वाला बोल्ट है, इसको आपको इस पर लगा देना।
ठीक है। इसको टाइट करके इसको फिटिंग करता हूँ मैं। टोटल फिटिंग करने के बाद उसके बाद मैं स्टार्ट करके दिखाऊंगा साउंड कैसा है गाड़ी। रिलीज हो गया बिल्कुल, आवाज़ में सुनाता हूँ, सुनिए देखो आवाज़ कितना मस्त गर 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 कितना मस्त सुनिए, बिल्कुल झक्कास हो गया गाड़ी। बिल्कुल कंप्लीट कर रहा, टंकी लगा रहा है, टंकी लगा के बिल्कुल ओके कर देता हूँ गाड़ी को, ठीक है। ये गाड़ी, ये भाई साहब की गाड़ी है, देख रहे हो, ठीक है। इनको दे दूँगा, बिल्कुल कंप्लीट हो गया गाड़ी, कहीं कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल मस्त हो गया, साउंड भी झक्कास हो गया, बिल्कुल कहीं से कोई दिक्कत नहीं है।